हाँ भाइयों दोस्तों, ये जो मैंने ताबीज़ लिख रहे हैं बहुत कामयाब ताबीज़ है। ये ताबीज़ जिसको बुखार, सर्दी, खांसी उसके लिए है। तो आप इस ताबीज़ को लिख सकते हैं, जोहर के बाद लिख सकते हैं। ये ताबीज़ को इस तरह 4 खाने बना लिए, इस तरह से आप लिख भी सकते हैं। खाने को भरिए, 16 खाना है, इस खाने को भरिए। उसके बाद जो है ये ताबीज़ आप चौपहल करके इसको मोड़ कर इसको बाजू में पहन लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी कामयाबी कदम चूमेगी। आपको सर्दी, खांसी, बुखार कभी नहीं होगा। और यही ताबीज़ को जो है आप रख सकते हैं। दूसरा बार किसी को यदि बुखार, सर्दी, खांसी आए तो दूसरे को ये पहना सकते हैं। लेकिन आप इस तरह से फोल्ड कीजिए, जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह से फोल्ड किए। फोल्ड करके आप सादा या काला सूता में बांध लीजिए। बांध करके इसको बाजू पर बांधिए, बाजू पर बांध दीजिए। जब देखिएगा बुखार, सर्दी, खांसी छूट गया, उसके बाद जो है इसको 2 दिन बाद, बुखार छूटने के बाद 2 दिन बाद इसको खोल लीजिए। और खोल करके रख दिए, किसी दूसरे को यूज़ कर सकते हैं मेरे दोस्तों। यही लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कीजिएगा।